यदि अत्यधिक तेज ध्वनि आपके कान में प्रवेश करती है तो ध्वनि तरंगें वास्तव में आपके कान के पर्दे को चीर सकती हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि इन ध्वनि तरंगों में आपके कान के अंदर हवा की तुलना में काफी अधिक दबाव होता है, और जैसे ही यह दबाव बनता है यह कान के पर्दे को फाड़ने का कारण बन सकता है, जो नाजुक झिल्ली को तोड़ देता है। अचानक आप उस कान से सुन नहीं सकते क्योंकि उसमें दर्द भरी घंटियां बजने लगती हैं। अब कान का पर्दा अंततः ठीक हो जाएगा, लेकिन इसे सामान्य होने में कुछ सप्ताह लगेंगे।